सो है गाइस, बैक टू अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में 30 यूजफुल इफेक्ट प्रोवाइड करने वाला हूँ, जिनको यूज करके आप भी अपनी वीडियो को इंटरेस्टिंग बना सकते हैं एंड ये साउंड कॉपीराइट फ्री है। इस वीडियो में आपको इस टाइप के साउंड इफेक्ट मिलेंगे। आपको सभी इफेक्ट डाउनलोड लिंक वीडियो में बता दूंगा।